हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आपके मोबाइल में इंस्टाग्राम पर जब आप वीडियो कॉल करते हैं तो आपका आवाज़ जो है वो नहीं जाता है। यहाँ पे आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं जा रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा। सबसे पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में नेटवर्क कनेक्शन को चेक कर लीजिए। कभी कभी क्या होता है कि नेटवर्क इशू के कारण ही आपको यहाँ पर ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो सबसे पहले नेटवर्क को चेक कर लीजिए। अगर आपके मोबाइल में नेटवर्क नहीं आ रहा है तो आप लोग अपने मोबाइल में फ्लाइट मोड को एक बार इनेबल करिए और उसके बाद आपको डिसेबल कर देना है। इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल पर जो है थोड़ा बहुत नेटवर्क आ जाएगा, तो फिर आपको यहाँ पर बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। और कई बार क्या होता है कि दोस्तों यहाँ पर इंस्टाग्राम में ये जो प्रॉब्लम है वो फिर भी आपको देखने को मिलता है। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लेना है, ठीक है। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको एक सेटिंग करना है। यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन दिखाई देगा, तो एप्लीकेशन वाले ऑप्शन में क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सी ऑल एप्लीकेशन में क्लिक करना है और यहाँ से आपको इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है इस तरीके से। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर इंस्टाग्राम को ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको परमिशन पे क्लिक करना है। परमिशन में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की ओर आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आप लोग माइक्रोफोन में क्लिक करिए। माइक्रोफोन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इसका परमिशन अलाउ कर देना है। कई बार क्या होता है कि आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को डिसेबल करते हैं, तो इसके वजह से आपको प्रॉब्लम आता है और आपका जो आवाज़ है वो यहाँ पर दूसरे जगह तक नहीं पहुँच पाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आपको इस परमिशन को अलाउ करना है। अलाउ करेंगे तो आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।